हेलो फ्रेंड्स एंड पेरेंट्स, आज का जो एपिसोड है ये सेकंड पार्ट है। कोल्ड एंड कफ से बच्चों को किस तरह से हम बचाएं उसके ऊपर है। इसका पहला पार्ट में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि बच्चों को कोल्ड एंड कफ क्यों होता है, उसकी क्या क्या प्रिकॉशंस हम ले सकते हैं। तो आज के इस एपिसोड में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं बच्चों पे ऐसा कौन सा होममेड रेमेडीज हम अप्लाई कर सकते हैं जिससे कि उनको कोई साइड इफेक्ट ना हो। और डॉक्टर मेडिकेशन से पहले हम घर में अगर होममेड रेमेडीज ट्राई करेंगे तो बच्चों को इससे बहुत हद तक हम बचा सकते हैं। बच्चों में जब कॉमन कोल्ड हो जाता है, कफ यानी बलगम हो जाता है, तो वो बहुत ज्यादा परेशान होते हैं। उनका जो रेस्पिरेटरी सिस्टम रहता है बहुत इरिटेटेड रहता है, उनको छींकें आती हैं, खांसी आते हैं, तो ऑब्वियसली वो एंजॉय नहीं कर सकते। और बच्चे अगर खुश नहीं रहेंगे तो कोई भी पेरेंट्स ऑब्वियसली खुश नहीं रह सकते हैं, क्योंकि छोटे बच्चों को मेडिकेशन में जाने से पहले अगर रेमेडी से ठीक कर दिया गया तो फिर ये उनके लिए बहुत अच्छा है। बाहर का चीजें देने से अच्छा है कि घर में कुछ बना हुआ हम दे सकें। तो आज मैं कुछ ऐसे टिप्स बताने वाली हूँ और कुछ ऐसे चीजें बताने वाली हूँ जिसको कि घर में बना के आप बच्चों पे अप्लाई कर सकते हैं, जिससे कि आपका बच्चा एक हैप्पी मॉनसून और एक हैप्पी विंटर एंजॉय कर सकेगा। तो चलिए आज का एपिसोड शुरू करते हैं। उससे पहले मैं जो नए व्यूअर्स है मेरे चैनल के, उन लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूंगी, प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में जो बेल आइकन है उसको हिट करना बिल्कुल भी मत भूलिए। मेरे चैनल के कंटेंट आप लोग को अगर पसंद आ रहे हैं तो प्लीज लाइक बटन को हिट जरूर करिए। मेरे चैनल के रिगार्डिंग अगर कोई सजेशन है तो नीचे लिखे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताइए। अगर आपके बच्चों को छींके आ रहे हैं, ठंडा हो गया है और सर भारी लग रहा है और ये कुछ ऐसे सिम्टम्स है अगर आपके बच्चे में दिखाई दिए तो आप पहले परेशान हो जाते हैं कि बच्चों को ऐसा कौन से डॉक्टर के पास लेके जाएं, क्या ऐसे मेडिसिन दें। लेकिन उससे पहले आप घर में कुछ होममेड रेमेडीज ट्राई करिए। मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स बताने वाली हूँ, ये आप घर में बना के यूज करिए। आपका बेबी में ये बहुत जल्दी इफेक्ट करेगा। अगर फिर भी आपका बेबी का कोल्ड या कफ ठीक नहीं हुआ तो उसके बाद आप डॉक्टर से दिखा सकते हैं। लेकिन ऐसे अगर होममेड रेमेडीज आप ट्राई करेंगे घर पे तो मेडिकेशन का बच्चों को जरूरत नहीं पड़ेगा, जितना कि अगर मिनिमम कोल्ड एंड कफ आप प्रिकॉशन ले सकते हैं। तो में से बहुत मॉम्स को ये पता भी होगा। सबसे पहला होममेड रेमेडीज में डिस्कस करने वाली हूँ मस्टर्ड ऑयल मसाज। आप लोगों को पता होगा कि अगर ठंडा या सर्दी होता है तो हमारे मम्मियाँ या दादियाँ हम लोग को मस्टर्ड ऑयल पाँव में या हाथ में लगा लेते हैं, जिससे कि बच्चों का ठंडा सर्दी बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। तो ये आप बच्चों के ऊपर भी ट्राई कर सकते हैं। तो इसको हम किस तरह से करें। मस्टर्ड ऑयल को गैस में आप पिटा लीजिए, उसमें थोड़ा सा लहसुन का 2-3 पेटल्स आप डाल सकते हैं, उसमें थोड़ा सा अजवाइन डालिए और इन तीनों को अच्छी तरह से गर्म करके आप साइड में रख दीजिए। इसका बिल्कुल ख्याल रखिए कि लहसुन को ब्राउन होने तक आप गर्म करिए, वो जलना नहीं चाहिए। उसके बाद इसको थोड़ा सा ठंडा होने के बाद जैसे गुनगुना होगा और मस्टर्ड ऑयल थोड़ा सा गुनगुना होगा, उसको बच्चों का पाम में फुट का नीचे वाला हिस्सा जो होता है पैर का, वहाँ पे पीठ में और सीने में आप अच्छी तरह से मसाज करिए। मसाज करने के बाद बच्चों को बिल्कुल ओपन मत रखिए, उसको कवर करके रखिए। हाथ में आप मिटन्स या फिर ग्लोव्स पहना सकते हैं ताकि छोटा बच्चा उसको मुंह में ना ले। और ऑयल मसाज के बाद आप कोशिश करिए जितना हो सके बच्चों को गर्म रखने का, रैप करके। उससे उसको एसी में बिल्कुल भी मत रखिए मसाज के बाद। उससे क्या होगा कि बच्चों का गर्माहट जो अंदर तक जाएगा, जिससे कि बच्चों का ठंडा सर्दी बहुत जल्दी क्योर हो। दूसरी चीज है होममेड वेपोरब। जैसे कि आप लोग को पता होगा कि मार्केट में बहुत सारे वेपोरब्स आते हैं। विक्स का जो वेपोरब है वो एक्चुअली फॉरेन कंट्रीज में बैन है, लेकिन इंडिया में ऐसा कुछ है नहीं, तो बहुत जन यूज करते हैं। इसका एक बेबी वर्जन भी अभी आ गया है, लेकिन मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगी अगर आपको वेपोरब चाहिए तो इसको आप घर पे ही बना सकते हैं। तो मार्केट का खरीद के बेबी के ऊपर यूज करने की कोई जरूरत नहीं है। इसका बहुत एक सिंपल सा तरीका है। आप घर में अगर घी बनाते हैं तो होममेड घी वो आप ले सकते हैं, या फिर आप मार्केट से कोई ऑर्गेनिक घी अगर खरीदते हैं तो वो ले सकते हैं। घी को पैन में थोड़ा सा 3-4 चम्मच या फिर आपकी जरूरत के हिसाब से आप एक बार में बना के भी रख सकते हैं। अगर आप एक अच्छा अमाउंट बना के रख के बाद में बच्चों के ऊपर भी यूज कर सकते हैं। एक बार ये बनाने से मिनिमम आपका 1 महीने से 2 महीना आप आराम से यूज कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। घी आप ले लीजिए, उसमें कपूर यानी कैम्फर आप मिला लीजिए। जैसे कि एग्जाम्पल 5 चम्मच घी पे आप 3 दाना कपूर का यूज कर सकते हैं। तो उसको थोड़ा सा गर्म कर लीजिए। गर्म करने के बाद जब उस पर भाव आने लगे, थोड़ा सा स्टीम आने लगे, तो उसको ढक दीजिए और ठंडा करने के लिए साइड में रख दीजिए। जब वो ठंडा हो जाए
जब वो ठंडा हो जाए उसको एयरटाइट कंटेनर में बंद करके स्टोर कर दीजिए। इसको आपको फ्रिज में स्टोर करने की जरूरत नहीं है, ये नॉर्मल आप स्टोर कर सकते हैं। घी जब जम जाता है तब इसका टेक्सचर बिल्कुल मार्केट का विक्स जैसा ही हो जाता है, लेकिन थोड़ा सा पतला होता है क्योंकि इसमें घी होता है। तो बेबी के चेस्ट के ऊपर, हाथ के ऊपर, थोड़ा सा उनका पैर में जो नीचे का हिस्सा होता है इसमें आप थोड़ा सा रब करिए। बच्चों को नोजी के एरिया में नहीं लगाते हैं क्योंकि इसमें हो सकता है इसके स्मेल से बच्चों का इरिटेशन मचे, तो इसी वजह से आप नोजी के एरिया अवॉइड करिए। लेकिन बाकी एरिया में आप लगाइए और बच्चों को कवर करिए रखिए। हाथ में अगर लगाएंगे तो मिटन जरूर पहनाइए। ऐसा हो सकता है कि बहुत ज्यादा छोटा बच्चा जरूर 6 मंथ के अंदर अगर है तो मुंह में वो हाथ डाल के इसको खा सकता है, तो इसमें कोशिश करिए कि जब आप ये लगा रहे हैं तो हाथ में ग्लव्स जरूर पहनाएं। 0 to 6 मंथ के जो बेबीज होते हैं उन पे आप मस्टर्ड ऑयल मसाज और वेपर अप का अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन 6 मंथ के ऊपर जो बच्चे होते हैं उन पे आप बाकी रेमेडीज ट्राई कर सकते हैं। तो बाकी रेमेडीज क्या है? अगर बच्चों को ठंडा या सर्दी भी हुआ होगा तब भी ऑयल मसाज आप स्किप मत करिए। हल्का गुनगुना ऑयल में बच्चों को अच्छी तरह से मसाज कर लीजिए, उसके बाद उनको स्वाडल कर लीजिए। और स्वाडलिंग के बाद आप कोशिश करिए बच्चों को जितना हो सके एसी में ना रखें और थोड़ा सा वार्म एनवायरनमेंट दें। उससे क्या होगा कि बच्चों के अंदर जो गर्माहट होती है वो अच्छी तरह से जाता है, जैसे कि ठंडा सर्दी या बलगम अगर जमा होगा तो धीरे धीरे पिघलना शुरू हो जाता है। तो अगर ठंडा या सर्दी हुआ होगा तो लेमन जूस थोड़ा सा आप उनके बेथिंग वार्म वाटर में मिला सकते हैं। उससे क्या होगा कि बच्चों के बॉडी में जितने टॉक्सिन्स हैं वो सारे फ्लश आउट हो जाएंगे। इसके लिए लेमन बहुत अच्छा इफेक्ट करता है, तो इसी वजह से इसको भी आप यूज कर सकते हैं बेडिंग के टाइम पे। और बच्चों को जितना हो सके कोशिश करिए कि ठंडा या सर्दी भी हुआ होगा आइदर उनको वार्म वाटर बांध दे या फिर उनको स्पॉन्जिंग जरूर करे। उससे उनका टॉक्सिन्स बॉडी का क्लियर होता है, उनको फ्रेश फील होता है। बच्चे अगर आपके एसी में सोते हैं तो एसी में सोने के बाद जब सुबह वो उठते हैं या फिर एसी से जब बाहर आते हैं तब आप फील किए होंगे कि उनका नजल कंजेशन हो रहा होगा या फिर उनका ब्रीदिंग में प्रॉब्लम हो रहा होगा। कभी अगर आप सुनेंगे तो बच्चों का सांस लेने में थोड़ा सा आवाज आता है या उनको प्रॉब्लम हो रही होती है, तो उस टाइम पे आप एक चीज जरूर यूज कर सकते हैं। गूगल पे हम यूज करते हैं, ये नेजोक्लियर ड्रॉप है, नेजल ड्रॉप है, इसको आप यूज कर सकते हैं। ये बहुत इफेक्टिव है। सिंपल स्लाइन ड्रॉप्स हैं जो कि सॉल्ट एंड वाटर है, इसको आप आराम से यूज कर सकते हैं। इसका एक बेनिफिट ये है कि इसको यूज करने के बाद बच्चों का जो रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है ये बहुत क्लीन होता है। नाक में आप एक एक बूंद डाल सकते हैं सुबह, या कभी भी आपको अगर कंजेशन लगे तो फिर बच्चों में अगर साउंड्स आ रहे हैं, उनका ब्रीदिंग में प्रॉब्लम हो रहा है, तो इसको आप यूज कर सकते हैं। ये नॉर्मल सॉल्टेड वाटर आप घर में भी अगर नमक वाला पानी बच्चों के नाक में डाल सकते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कैसा पानी कैसा नमक इन सब के ऊपर एक क्वेश्चन हो सकता है। तो इसी वजह से मैं आप लोग को रिकमेंड करूंगी अगर ये नेजल ड्रॉप आप यूज करेंगे तो इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। डॉक्टर्स भी इसको रेकमेंड करते हैं। मेरे जो पीडियाट्रिशियन है वो इसको यूज करने के लिए बोले हैं रेगुलर बेसिस में। अगर बच्चा एसी पे रह रहा है तो इसको आप बिना सोचे यूज कर सकते हैं। इसमें कुछ ज्यादा एलिमेंट्स नहीं है, ये सिंपल सॉल्ट एंड वाटर है, सलाइन वाटर है, तो इसको आप नाक में डाल सकते हैं। ये बच्चों को बहुत राहत देता है, बहुत इफेक्टिव भी है। अगर ठंडा सर्दी बच्चों में कंटिन्यूअस मैनर में हो रहा है और सर्दी जुकाम बिल्कुल छूट नहीं रहा है, आफ्टर ऑल दिस रेमेडी मैंने आपको जितने टिप्स बताए इन सब को यूज करने के बाद बच्चों में ठंडा सर्दी या बलगम अगर जमा होगा सीने में तो धीरे धीरे वो पिघलना शुरू होता है। बच्चे बहुत जल्दी ठीक हो जाते हैं और आराम से ये मानसून वो लोग एंजॉय कर सकते हैं। स्टिल आप लोगों को अगर लग रहा है कि बैकअप के लिए आपको कुछ और पास में रखना चाहिए, तब मैं आप लोगों को रिकमेंड करना चाहूंगी ये मम्मा अर्थ का ब्रीथ इजी वेपर रोल ऑन है, जो कि 3 मंथ्स के एबोव के बच्चे के लिए है। इसको आप यूज कर सकते हैं। इसको सीने में आप ये रोल ऑन है तो इसी वजह से इसको सीने में आप रोल कर सकते हैं और हाथ में और पाँव में भी आप लगा सकते हैं। लेकिन ये चीज का जरूर ख्याल रखें, बच्चा अगर छोटा है तो वो मुंह में हाथ ले सकता है, इसी वजह से मिटन्स उसको जरूर पहना है। हाथ को पैर को सब कवर करके रखिए। इससे क्या होगा कि ये चीज जो मेडिसिन इसका गर्माहट अच्छी तरह से बॉडी में जाएगा, जिससे कि बच्चों का बलगम बहुत जल्दी पिघलेगा और बच्चों का ठंडा सर्दी भी बहुत जल्दी क्योर होगा।
आज के एपिसोड में हम लोगों ने जो जो रेमेडीज डिस्कस किए हैं, होपफुली ये आप लोगों का काम आए। बेबीज पे ये अप्लाई करिए, आपके बेबी पे किस तरह से इफेक्ट कर रहा है प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। आज के एपिसोड में जो भी कंटेंट रहा वो अगर आप लोगों को पसंद आया हो तो प्लीज लाइक बटन को हिट जरूर करिए। अगर आप मेरे चैनल के नए व्यूअर्स हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे जो लाल बटन है उसको हिट करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साइड में जो बेल आइकन है उसको भी हिट कर दीजिए। उससे क्या होगा कि मेरे चैनल के जो भी लेटेस्ट अपलोड्स रहेंगे उन सबके नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आ जाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। आज का जो किडो क्विज क्वेश्चन है उसको मिस मत करिए। थैंक यू सो मच। हियर इज लकी साइनिंग ऑफ।